بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے لیکچر میں ہم اینیمل بائی انجینئرنگ کے متعلق پڑھیں گے. کل ہم نے فوڈ بائی انجینئرنگ سٹارٹ کی تھی اور اس میں ہم نے کیٹیگرائز کیا تھا کہ ہم فوڈ آئیدر پلانٹ سے حاصل کرتے ہیں یا اینیمل سے یا ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی مائکرو آرگنیزمز پروسیسنگ آف فوڈ میں انوالو ہوتے ہیں. تو ہم ون بائی ون کو ڈسکس کریں گے. کل ہم نے پلانٹ بائی انجینئرنگ ڈسکس کی تھی, آج ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ ہاؤ جینیٹک انجینئرنگ از افیکٹیو اور بینیفیشیل فار اینیمل بائی انجینئرنگ. سو لیٹس اسٹارٹ وتھ ٹوڈیز ٹاپک. کوشچن رائز از وائی وی ووڈ لائک ٹو انجینئر دا نیچرل اینیملس فار دا اور اون بینیفٹ, فار ٹرانسفارمنگ دیم وتھ سم کیریکٹرس آر انہانسنگ دیئر سم گڈ کیریکٹرس وتھ دا ڈیولپمنٹ آف ٹرانسجینک ٹیکنالوجی امپرومنٹس ان کمرشلی امپورٹنٹ لائف اسٹاک اسپیشیز ہیو بیکم پاسبل بائی ٹرانسفرنگ جینس فرام ریلیٹڈ اور ان ریلیٹڈ اسپیشیز. یعنی کوئی فار ایگزامپل لائف اسٹاک ہیں جو کہ آپ کو ملک دیتے ہیں یا آپ کو میٹ دیتے ہیں, ان کی افیشینسی کو, ان کی پروڈکشن افیشینسی کو یا ان کی ان ایبلٹیز کو انکریز کرنے کے لیے ہم کسی بھی ریلیٹڈ یا ان ریلیٹڈ اسپیشیز کے مسلز یا میٹ یا ملک بینیفٹنگ جینس جو ہیں کسی دوسرے اینیملز میں ٹرانسفر کر کے اس کی ملک پروڈیوسنگ یا میٹ پروڈیوسنگ ایبلٹی کو انہانس کر سکتے ہیں. جینیٹک امپرومنٹ تھرو بایو ٹیکنالوجی کین بی اچیوڈ ان ون جنریشن. یعنی بجائے اس کے کہ آپ ٹریڈیشنل بریڈنگ کریں اور کراسز اور کراسز اور اٹ ول ٹیک جنریشن, بایو ٹیکنالوجی پرووائڈز یو اے چانس ٹو جینیٹیکلی موڈیفائی پلانٹس ان ون جنریشن. یعنی وہ جیسے ہی اینیمل ایک ہی جنریشن میں ٹرانسفارم ہوگا وہ آگے چیز ملٹیپلائی کرتی جائے گی انسٹیڈ آف ٹریڈیشنل بریڈنگ میتھڈس. سو دا مین گول آف لائف اسٹاک کے جینیٹک انجینئرنگ پروگرام از ٹو انکریز دا پروڈکشن ایفیشنسی وائل ڈیلیورنگ ہیلدیئر اینیمل فوڈ پروڈکٹس. وہی یعنی جو بھی اینیمل فوڈ پروڈکٹس ہیں وہ زیادہ ہوں, ایفیشینٹ ہوں اور ہیلدیئر ہوں, تو اس لیے ہم بائی انجینئرنگ کر رہے ہیں اینیملس کی. اب ڈفرنٹ میتھڈس ہیو بین یوزڈ فار اینیمل بائی انجینئرنگ. وی ول ڈسکس فور آف دیم, دیٹ از دا نیوکلیئر ٹرانسفر, مائکرو انجیکشن, وائرل ویکٹر انفیکشن اینڈ ایمبریونک اسٹیم سیل ٹرانسفر. یعنی ان چار میتھڈ سے ہم کسی بھی اینیمل کو بائی انجینئر کر سکتے ہیں. ان میں بہت ڈیٹیلز ہیں چونکہ وہ آپ اینیمل بائیو ٹیکنالوجی یا دوسرے کورسز میں پڑھ چکے ہوں گے. آئی وڈ ناٹ گو ان ٹو دوز مائنر ڈیٹیلز, بٹ ہیئر آئی وڈ لائک ٹو ڈیفائن کہ یہ چار میتھڈس کس پہ بیس کرتے ہیں, ان کے پرنسپل ہم ڈسکس کریں گے. تو فرسٹ ون از دا نیوکلیئر ٹرانسفر. نام سے ہی ظاہر ہے کہ پورے کا پورا نیوکلیس ٹرانسفر ہوتا ہے فرام ون آرگنیزم ان ٹو دا انفرٹیلائزڈ ایگ. دس از بیسڈ آن انسرٹنگ دا انٹائر جینیٹک میٹیریل یعنی نیوکلیس فرام دا نیوکلیس ٹو آف اے ڈونر سیل ان ٹو اے میچیور انفرٹیلائزڈ ایگ ہوز اون نیوکلیس ہیز بین ریموو. یعنی یا کسی بھی اینیمل یا سیل کا نیوکلیس آپ اٹھا رہے ہیں انکلوڈنگ آل اٹس جینیٹک میٹیریل اور کسی انفرٹیلائزڈ ایگ میں ٹرانسفر کر رہے ہیں اور اس انفرٹیلائزڈ ایگ کا اپنا نیوکلیس آپ نے آلریڈی ریموو کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے. یعنی اس کا مطلب ایگ میں ایک ہی نیوکلیس ہے جو کہ ڈونر کا ہے. وین یو ہیو ڈن اٹ, آپ اس ٹرانسفرڈ اس ایگ کو جو کہ ڈونر کا نیوکلیس کیری کرتا ہے یا جینیٹک میٹیریل کیری کرتا ہے, دین یو ٹرانسمٹ اٹ ان ٹو فاسٹر مدر یا سروگیٹ مدر یا فاسٹر مدر نے آپ اس کو ٹرانسفر کرتے ہیں. یعنی وہ جو ٹیک کیئر کرے گی یا اس کو ڈیولپ کرے گی اپنی باڈی کے اندر, دیٹ از ناٹ دا ریئل مدر. تو آپ وہ جینیٹک میٹیریل کنٹیننگ انفرٹیلائز ایک اس کو ٹرانسفر کر لیتے ہیں اس میں فاسٹر مدر میں اور اس طرح وہ ڈیولپ ہوتا ہے اس مدر کے اندر اور جینیٹیکلی آئیڈینٹیکل سیلز بنائے گا یا آگے جا کے وہ پھر انڈیویجولز بنائیں گے. تو دس از ہاؤ یو آر ٹرانسفرنگ دا جینیٹک میٹیریل فرام اے ڈونر ٹو این ایکسیپٹر اور جب وہ ملٹیپلائی ہوگا یا کاپیز پروڈیوس ہوں گی تو ٹرانسفارمڈ ہوں گی. سیکنڈ میتھڈ از اے مائکرو انجیکشن. اس میں آپ کیا کرتے ہیں کہ فورن ڈی این اے کا ایک سیگمنٹ کیریئنگ یور جین اور جینز آف انٹرسٹ, ایک یا ایک سے زیادہ جینز آف انٹرسٹ جو ہیں وہ فورن ڈی این اے کے, وہ آپ اٹھا کے ایک پرو میل پرو نیوکلیس آف اے فرٹیلائزڈ ایگ
यानी एग फर्टिलाइज हो चुका है, स्पर्म और एग का मिलाप हो चुका है। इस फर्टिलाइज्ड एग के मेल प्रो न्यूक्लियस में, अब प्रो न्यूक्लियस कहते हैं कि जब मियोसिस के बाद, देयर आर टू टाइप्स ऑफ प्रो न्यूक्लियस, मेल एंड फीमेल। यहाँ पे हम जो जेनेटिक मटेरियल है वो मेल प्रो न्यूक्लियस में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। अब प्रो न्यूक्लियस क्या है? दैट इज आइदर ऑफ अ पेयर ऑफ गेमेटिक न्यूक्लियाई, यानी मेल या फीमेल। द स्टेज फॉलोइंग मियोसिस, मियोसिस के बाद जो स्टेज आ रही होती है, बट बिफोर देयर फ्यूजन लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ न्यूक्लियस ऑफ जाइगोट। यानी अब जाइगोट का न्यूक्लियस नहीं बना हुआ, आप फॉरन DNA लेके आए कैरिंग वन और मोर जीन्स और इंजेक्ट कर दिया प्रो न्यूक्लियाई, मेल प्रो न्यूक्लियाई ऑफ अ फर्टिलाइज्ड एग। यानी ये जस्ट वो कंडीशन है कि जाइगोट बनने जा रहा है, लेकिन अभी जाइगोट के इनके न्यूक्लियाई फ्यूज नहीं हुए। तो आपने वो फॉरन DNA मेल प्रो न्यूक्लियस में, फर्टिलाइज एग के मेल प्रो न्यूक्लियस में एंटर हो गया। अभी स्टिल जस्ट अ जाइगोट फॉर्मेशन एंड एम्ब्रियो फॉर्मेशन हैज टू स्टार्ट। द एग नीड्स टू बी इन अ सिंगल स्टेज टू इंश्योर दैट ऑल सोमेटिक सेल्स इन एनिमल्स कंटेन द ट्रांसजीन। क्यों? सिंगल सेल में, अगर वो सिंगल सेल से आगे होगा तो कुछ सेल में फॉरन DNA जाएगा, कुछ में नहीं जाएगा। तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि जब आप ये माइक्रो इंजेक्शन कर रहे हैं तो वो जाइगोट जो है, जो जाइगोट बनने जा रहा है अभी या जाइगोट बन रहा है, वो सिंगल सेल स्टेज में, अभी उसकी फर्दर फास्ट या सेकेंड डिवीजन्स नहीं हुई, ये इसलिए कि वो फॉरन DNA सारे सेल्स में ट्रांसफर हो। So that injected DNA should be transferred into all cells, and for that it is necessary के जो egg है वो single cell stage में fertilized egg. The embryo is then transferred to the uterus of surrogate mother. वही surrogate mother के अंदर इस embryo को फिर आप transfer कर देते हैं, और surrogate mother में वो develop होता है for a new individual. जो third method है foreign DNA introduction का या genetic engineering of animal का, that is retroviral infection. नाम से जाहिर है कि आप रेट्रो वायरसेस को यूज़ करते हैं, और दे हैव बीन ऑफन यूज्ड फॉर दिस पर्पज़ कि वो एक्टिवली सेल की मशीनरी को इनहेबिट करते हैं, इनहेबिट करते हैं यानी उस पर कब्ज़ा करते हैं और अपनी रेप्लिकेशन करते हैं। तो उनकी इस खसूसियत को यूज़ किया गया है फॉर द फॉरन DNA इंट्रोडक्शन। दिस टेक्निक जीन इज ट्रांसफर विद द हेल्प ऑफ वायरल वैक्टर। रेट्रो वायरसेज आर फ्रीक्वेंटली यूज इन द प्रोसेस ऑफ DNA ट्रांसफर ड्यू टू देयर एबिलिटी टू इन्फेक्ट सेल्स। ठीक है, यानी ये फेज वायरसेस वगैरह जो हो गए, इनमें आप वो फॉरन DNA इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, और वो वायरल वायरसेस जो हैं फिर वो किसी इंडिविजुअल्स को इफेक्ट करेंगे तो वो ट्रांसफ़र कर लेंगे वो फॉरन DNA। द फोर्थ मेथड इज एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल ट्रांसफ़र। अब एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल ट्रांसफ़र जो है, नाम से जाहिर है कि यहाँ पर कोई स्टेम सेल का करेक्टर आ रहा है। इन दिस टेक्निक एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स आर कलेक्टेड फ्रॉम द ब्लास्टोसिस्ट एंड ग्रोन इन कल्चर। ये ब्लास्टोसिस्ट जब ये एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है, ये तकरीबन इनिशियल स्टेज है, 5 to 9 days ऑफ दिस डिवेलपमेंट स्टार्ट, तो ये ब्लास्टोसिस्ट स्टेज बनती है। ठीक है, इसको ब्लास्टूला कहते हैं, और ये ब्लास्टोसिस्ट कई सेल्स होते हैं। तो ब्लास्टोसिस्ट के जो एम्ब्रियो स्टेम सेल्स होते हैं वो आप उठाते हैं, ब्लास्टोसिस्ट स्टेज से एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स लेके उन्हें कल्चर किया जाता है, यानी फॉरन DNA या मटेरियल उनके अंदर इंसर्ट करके उन्हें आप कल्चर कर रहे हैं। इस कल्चरिंग के बाद वो दोबारा उसी ब्लास्टोसिस्ट स्टेज में इंटर किए जाते हैं, और विच इज़ इम्प्लांटेड इन टू द फॉस्टर मदर, रिजल्टिंग द प्रोडक्शन ऑफ अ काइमेरिक एनिमल। काइमेरिक एनिमल इसे कहते हैं कि जो कम्पोज ऑफ सेल्स फ्राम टू डिफरेंट जीनोटाइप्स, यानी दो मुख्तलिफ सोर्सेज, डिस्टिंक्ट जीनोटाइप सोर्सेज से मिल के जो एनिमल बना, तो उसे हम काइमेरिक एनिमल्स कहते हैं। ये टर्मिनोलॉजीज आपने पढ़ी होंगी एनिमल बायोटेक्नोलॉजी में भी। तो अब यानी एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स की समरी क्या है कि हम क्या कर रहे हैं एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल ट्रांसफर में, हम क्या करते हैं कि ब्लास्टोसिस्ट स्टेज से स्टेम सेल्स लेके उन्हें कल्चर करते हैं विद दैट फॉरन DNA और जीन ऑफ इंटरेस्ट। वो करने के बाद आप उसे दोबारा फॉस्टर मदर में के यूट्रस में ट्रांसप्लांट करते हैं, और फिर वो डिवेलप होके जो इंडिविजुअल बनता है उसमें वो नए करेक्टर्स होते हैं। अब सम वी डिस्कस सम एग्जांपल्स ऑफ जेनेटिकल इंजीनियर्ड एनिमल्स लाइक ट्रांसजेनिक काउस, लाइक ट्रांसजेनिक कैटल्स, लाइक ट्रांसजेनिक स्वाइन या पिग, एंड ट्रांसजेनिक पोल्ट्री और फिशेज। ये 5-6 एग्जांपल्स हम पढ़ेंगे जो कि
engineered animal skin. So let's go for the first purpose which we did achieve from the transgenic animals, that is a modified milk in transgenic cattle. अब कैटल मिल्क जो है आपको पता है वो बहुत सारे विटामिन का सोर्स है, बी सी डी, कैल्शियम वगैरह है, तो इसमें जो मेजर प्रोटीन्स होती हैं वो कैसीन्स होती हैं, वो इम्पोर्टेंट इसलिए भी हैं, एक तो उनका प्रोटीन पार्ट है, अदर देन दैट इसको चीज़ की प्रोडक्शन में यूज़ होती हैं, तो जितनी ज़्यादा कैसीन की कंसनट्रेशन होगी उतना ही चीज़ अच्छा बनेगा और ज़्यादा बनेगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि हम इन कैसीन्स की अमाउंट को ज़्यादा कर सकते हैं पर्पज़ली किसी भी कैटल को बाय इंजीनियर करके, ताकि उससे हम चीज़ प्रोडक्शन लेना चाह रहे हैं या बहुत ज़्यादा कैसीन्स एक्सट्रैक्ट करना चाह रहे हैं तो वी कैन डू दैट. डेयरी कैटल हैव वन कॉपी ऑफ द जीन्स दैट एनकोड कैसीन. तो कैसीन प्रोडक्शन ट्रांसजेनिक कैटल हैज़ बीन इंक्रीज 20-100% थ्रू द एक्सप्रेशन ऑफ कैसीन कोडिंग जीन्स लाइक CSN2, CSN3. तो ये यानी 4-5 टाइप के कैसीन कोडिंग जीन्स हैं, इन दो जीन्स को यूज़ करके कैसीन की मेजर जो कैसीन, मोर देन 75% ऑफ कैसीन इज इनकोडेड बाय दीज टू जीन्स, तो इनके ओवर एक्सप्रेशन से कैसीन प्रोडक्शन इन्हांस की गई है, यानी ट्रांसजेनिक कैटल्स में ज़ाहिर है नेचुरली तो उनमें लिमिटेड एबिलिटी है, कैपेसिटी है, तो आपने इन जीन्स को ओवर एक्सप्रेस करके ट्रांसजेनिक कैटल प्रोड्यूस किए जो ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस कर रहे हैं, जो ज़्यादा कैसीन्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, ऑफकोर्स मिल्क है तो कैसीन है. नंबर सेकेंड इज़ द इंक्रीज मसल ग्रोथ. मायोस्टेटिन प्रोटीन इज़ अ ग्रोथ एंड डिफरेंशिएशन फैक्टर, जिसे GDF8BM कहते हैं. सो ये इसको इसके मायोस्टेटिन प्रो डोमेन को यूज़ किया गया माउस में और इट हैज़ बीन सक्सेसफुली ट्रांसफॉर्म्ड टू प्रोड्यूस ट्रांसजेनिक विद 17-30% इंक्रीज इन बॉडी वेट एंड मस्कुलर ग्रोथ, यानी 17-30% तक मसल ग्रोथ इंक्रीज की गई है ट्रांसजेनिक माइस में विद द दिस ट्रांसजेनिक मायोस्टेटिन ग्रोथ फैक्टर. द सेम कंसेप्ट, इसी कंसेप्ट को हमने कैटल्स में अप्लाई किया माइस के बाद और उनकी ग्रोथ को भी इंक्रीज करने में हम कामयाब रहे. और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ के साथ जुड़ी हुई ये कि मसल ग्रोथ तो इंक्रीज हुई इस GDF8 से, लेकिन साथ साथ उसने फैट कंटेंट को डिक्रीज किया, तो ये पॉजिटिव पॉइंट है कि फैट्स ज़्यादा नहीं होने दे रहे. रिकॉम्बिनेंट बोविन ग्रोथ हार्मोन एक और इसी तरह का ग्रोथ हार्मोन है, आल्सो कॉल्ड बोविन सोमेटोट्रोपिन, जिसे हम BGH या बोविन सोमेटोट्रोपिन भी कहते हैं, हैज़ इंक्रीज मसल ग्रोथ एंड मिल्क प्रोडक्शन इन काउस. ठीक है, तो काउस के अंदर भी इसको यूज़ किया गया BGH को मसल प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए, मीट प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए, मिल्क प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए. अब नेक्स्ट जो कंपोनेंट है दैट इज ट्रांसजेनिक एनिमल्स विद द रिड्यूस फैट कंटेंट, और ये एक्सपेरिमेंट्स पिग में किए गए हैं. पिग बहुत सारे कंट्रीज में, पिग या जैसे हम सुअर कहते हैं, वो बहुत सारे कंट्रीज में मीट का रिच सोर्स के तौर पे यूज़ होते हैं, मीट रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन्स के तौर पे ये इजीली और फ्रीक्वेंट अवेलेबल मीट जो है वो पिग के ही होते हैं बहुत सारे कंट्रीज में, स्पेशली हमारे ईस्ट एशिया में, जापान, चाइना, कोरिया वगैरह वगैरह, और इवन इन द वेस्ट आल्सो. और पिग को वो एज अ रिच सोर्स ऑफ मीट यूज़ करते हैं, रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन्स यूज़ करते हैं, लेकिन एक प्रॉब्लम है जो इसके साथ एसोसिएटेड है कि अगर वो यही आम पिग यूज़ करते रहें तो उनका जो फैट लेवल है या कोलेस्ट्रॉल लेवल है वो भी इंक्रीज होगा. और आप जानते हैं कि एनिमल फैट जब आप डाइट में लेते हैं तो वो आपके HDL और LDL को इंक्रीज करते हैं, HDL LDL को चेंज करते रहते हैं. HDL को हम गुड कोलेस्ट्रॉल भी कहते हैं क्योंकि ये एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल को लीवर की तरफ फेंकता है और लीवर फिर उसे फ्लश आउट करता है बॉडी से, जबकि LDL जो है लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन एंड बैड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, इसलिए कि वो एकुमुलेट करते हैं कोलेस्ट्रॉल को ये लिपोप्रोटीन्स. तो ये अगर आप इतने ज़्यादा पिग यूज़ करेंगे मीट में तो वो आपके इस बैड कोलेस्ट्रॉल को इनक्रीज करता रहता है, और ये बैड कोलेस्ट्रॉल और स्पेशली अगर सेचुरेटेड फैटी एसिड्स हों तो वो आपके हार्ट डिजीज़, ब्रेस्ट, कोलोन और प्रोस्टेट कैंसर का बायस बन सकते हैं.
तो इसका मतलब ये है कि हमें सैचुरेटेड फैटी एसिड्स कम लेने चाहिए। तो अब साइंटिस्ट ने क्या किया कि साइंटिस्ट ने इसी पिक को जेनेटिकली इंजीनियर करने के बारे में सोचा कि हम इसमें फैट कंटेंट को किस तरह डिक्रीज कर सकते हैं। सो दे हैव बीन सक्सेसफुल इन डूइंग दैट। उन्होंने क्या किया कि इन पिक्स को बाय इंजीनियर किया। BGH जो हम पिछली स्लाइड में भी पढ़ चुके हैं कि वो एक मिल्क प्रोडक्शन और ग्रोथ हार्मोन के तौर पे एक्ट करता है कैटल्स में, काउज में। यहाँ पे BGH इज अ प्रोटीन हार्मोन दैट इज ब्रेक डाउन इन इन्फ्लेमेशन मेकिंग इट बायोलॉजिकल इनएक्टिव ह्यूमन। ह्यूमंस की बॉडी में जब ये जाता है BGH तो वो डाइजेस्ट हो जाता है, जिसकी वजह से ये बायोलॉजिकली इनएक्टिव हो जाता है, यानी बायोलॉजिकल काम करने के तौर काबिल नहीं रहता, डिस्ट्रॉय हो जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है। साइंटिफिक स्टडीज कंक्लूडेड प्रोडक्ट्स फ्रॉम ट्रांसजेनिक BGH एनिमल्स आर सेफ फॉर ह्यूमन कंजम्पशन। अगर आप ट्रांसजेनिक एनिमल्स यूज़ करेंगे जिनमें आपने BGH इंट्रोड्यूस किया होगा तो वो सेफर हैं फॉर ह्यूमन कंजम्पशन। वो किस लिए? वो इसलिए कि वो फैट को डिक्रीज करेंगे। एक प्रॉब्लम हमने हल कर लिया कि रिकम्बिनेंट BGH के ज़रिए या रिकम्बिनेंट सोमेटोट्रोपिन के ज़रिए हमने क्या किया, जब ये रिकम्बिनेंट सोमेटोट्रोपिन के ज़रिए हमने पिग को ट्रांसफॉर्म किया या ट्रांसजेनिक पिग्स प्रोड्यूस किए, तो दे ट्रांसजेनिक पिग्स हैड डिक्रीज फैट कॉन्टेंट। समझ आ रही है? यानी रिकम्बिनेंट BGH के ज़रिए ही हमने पिग्स को ट्रांसफॉर्म किया और नाउ दे हैव लोअर अमाउंट ऑफ द फैट कॉन्टेंट एज कम्पेयर टू द नॉन ट्रांसजेनिक्स। सो इसके ऊपर इनिशियल स्टडीज ये प्रोवाइड करती हैं इंफॉर्मेशन के ये सेफर है हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से। सो कंज्यूमर्स ग्रेटली बेनिफिट ऑन टेकिंग अ पोर प्रोडक्ट विद अ लो फैट कॉन्टेंट। तो रिकम्बिनेंट जो पोर्क्स हैं या स्वाइन है या पिग है वो लो फैट प्रोड्यूस करता है, सो दैट इज बेनिफिशियल। जो फोर्थ एडवांटेज हमने जेनेटिक इंजीनियरिंग का लिया बाय इन एनिमल्स, दैट इज टू प्रोड्यूस ट्रांसजेनिक पोल्ट्री। अब एग्स को साइंटिस्ट ने एज ए बायो रिएक्टर यूज करना शुरू किया। बायो रिएक्टर क्या है? बायो रिएक्टर इज अ सिस्टम दैट प्रोवाइड्स यू अ बायोलॉजिकल एक्टिव एनवायरनमेंट इन विच बायोलॉजिकल और बायोकेमिकल सब्सटेंसेस कैन परफॉर्म देयर एक्शंस। ये बायो रिएक्टर एक ऐसा लाइवली सिस्टम है, एक ऐसा बायोलॉजिकली एक्टिव एनवायरनमेंट है जिसके अंदर बायोलॉजिकल बायोकेमिकल कंपाउंड्स, एंजाइम्स वगैरह, मिनरल्स, ये वो सारा अपना काम कर सकते हैं। यानी ये एक है तो इन विट्रो बट इट एक्ट्स लाइक इन वीवो एनवायरनमेंट, उसको इन वीवो एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर रहा है। तो previously scientists they used mammary glands of animals for the biopharmaceutical production, yani specifically biopharmaceutical proteins production ke liye animals ke mammary glands ko as a bioreactor use kiya jata tha, of course transgenic mammary glands ko as a bioreactor ke taur pe use kiya jata tha. Lekin usme problem ye hai ki ye ek to they are time consuming as well as cost effective nahi hai, aur purification of those proteins from milk took a lot of cost as well as time. यानी उन मेमरी ग्लैंड्स के अंदर जो आप ट्रांसजेनिक प्रोटीन्स बना रहे हैं, बायो फार्मास्यूटिकल प्रोटीन्स बना रहे थे, उस पर एक तो वक्त ज़्यादा लगता था, दूसरा उनकी स्टेबल लाइन बनाने में, ज़ाहिर ट्रांसजेनिक आप बना रहे हैं तो स्टेबल लाइन आपको चाहिए होती, स्टेबल लाइन बनाने में ज़्यादा एफर्ट लगती थी, टाइम लगता था और कॉस्ट ज़्यादा आती थी उन प्रोटीन्स को मेमरी ग्लैंड से प्योरीफाई करने के लिए। तो साइंटिस्ट ने क्या किया कि उन्होंने एग को, ट्रांसजेनिक पोल्ट्री के एग को यूज़ किया एज अ बायो रिएक्टर एंड दे हैव बीन सक्सेसफुल, हैव गॉट सक्सेस इन यूजिंग चिकन एग्स फॉर द एक्सप्रेशन ऑफ एक्सोजीनियस प्रोटीन्स ट्रांसजेनिक पोल्ट्री। ठीक है, अब उनके एग्स में आप ये बायो फार्मास्यूटिकल प्रोटीन्स प्रोड्यूस कर सकते हैं ट्रांसजेनिक पोल्ट्री में। अब इसका एडवांटेज क्या हुआ? एक तो एडवांटेज ये हुआ कि कास्ट कम आती है, प्योरीफिकेशन आसान है, और द थर्ड थिंग इज कि इवन अ सिंगल एल्बुमिन जीन जो है वो ओवक एल्बुमिन जीन जो है ए सिंगल जीन दैट कंट्रोल्स मोस्ट ऑफ द एग प्रोटीन्स, यानी एक एल्बुमिन जीन्स जो अंडे में वो भी बहुत सारी प्रोटीन्स को कोड करता है। तो हाउ ईजी एंड चीप इट इज़।
Eggs have a relatively high protein content and naturally sterile and has a longer shelf life. Zaire. Scientists also successfully introduced, expressed and secreted a bacterial gene beta-lactamase. Beta-lactamase gene ko unhone successfully in transgenic chicken mein transform kiya ya usse protein produce ki. The protein beta-lactamase was found to be biologically active and was secreted in blood and egg white. Yani wo jo beta-lactamase gene se jo zahir hai beta-lactamase gene unhone introduce kiya successfully transgenic poultry mein to usne phir aage beta-lactamase protein banai. So that was also successful. जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा इसका सब हेडिंग है वो है बायो इंजीनियर्ड फिश, यानी जेनेटिक इंजीनियरिंग को यूज़ करके हमने फिशेस को भी बायो इंजीनियर किया दो पर्पसेस के लिए. पहला पर्पस ये है कि आपने फिश के ग्रोथ रेट को एनहांस किया, यानी कम वक्त में फिश जो है वो ज़्यादा मेच्योर हो रही हैं, ज़्यादा गोश्त दे रही हैं, आपको ज़्यादा ग्रोथ दे रही हैं. तो दैट हैज़ बीन डन in the Atlantic salmons that have been bioengineered with growth hormones from Chinook salmon. Salmons Chinook salmon se growth hormones leke scientists ne Atlantic salmons ko bioengineer kiya. Kyun? Chinook salmons mein growth hormones ke genes hain jo ki Atlantic salmon mein nahi hote. To Chinook salmon se unhone gene leke Atlantic salmons ko bioengineer kiya. Researchers developed transgenic tilapia fish transformed with growth hormone genes from Chinook salmon. Isi tarah tilapia fishes hain bahut zyada use hoti hain farm as farm fishes. To inko bhi growth hormones Chinook salmon se growth hormone leke transform kiya gaya. To Chinook salmon ke growth hormone ko unhone use kiya Atlantic salmons mein aur tilapia fishes mein unko transform kiya with a better growth rate. Transgenic therapy expressing the transgene showed a growth rate 3 times greater than the wild type and had a 33% higher food conservation ratio. Food conservation ratio का मतलब ये कि कम खुराक खा रही है, जो खुराक खा रही है उसको कंजर्व कर रही है. तो ज़्यादा कंजर्व कर रही है इसका मतलब ये कि फार्मर की इनपुट कम हो रही है. तो एक तो ग्रोथ रेट ज़्यादा हो गया और फूड कंजर्वेशन रेट इनका हाई है तो फार्मर की इनपुट कम लगेगी. जो दूसरा पर्पज़ हमने अचीव किया ट्रांसजेनिक फिशेज में वो था इंक्रीजिंग द एंटी फ्रीज प्रॉपर्टी इन फिशेज या इंसर्टिंग द एंटी फ्रीज प्रॉपर्टी इन फिशिंग. इंक्रीज के वर्ड को हम हटाई देते हैं यहाँ से, इंसर्टिंग या जस्ट एंटी फ्रीज प्रॉपर्टी इन फिशेज हम कर लेते. मैनी स्पीशीज ऑफ फिश सच एज ओशियन पाउट इन विंटर फ्लाउंडर. अब ये जो दो फिशेज टाइप्स हैं ओशन पाउड एंड विंटर फ्लाउंडर ये बहुत गहरे पानी में रहती हैं और उन जगहों पे रह सकती हैं जहाँ पे टेम्परेचर बिलो ज़ीरो होता है, यानी फ्रीजिंग टेम्परेचर से नीचे ये सरवाइव करती हैं ओशन पाउड और विंटर फ्लाउंडर. तो साइंटिस्ट एनालाइज के इस इनमें ऐसा क्या है कि ये इतने लोअर टेम्परेचर पर सर्वाइव कर सकते हैं. एंड दे फाउंड एंटी फ्रीजिंग प्रोटीन्स और ऑफ कोर्स एंटी फ्रीजिंग जीन्स होंगे जो कि एंटी फ्रीजिंग प्रोटीन्स के लिए कोड कर रहे होते हैं. ये एंटी फ्रीजिंग प्रोटीन या एंटी फ्रीजिंग जीन्स जो हैं वो इन फिशेस को इस काबिल बनाते हैं कि वो लोअर टेम्परेचर के ऊपर सर्वाइव कर सकें. तो अब साइंटिस्ट दे गॉट एन आइडिया कि वाई नॉट यूज दीज एंटी फ्रीज प्रोटीन्स आर जीन्स इन दोज फिशेज विच कैन नॉट सर्वाइव इन द लोअर टेम्परेचर. सो दे डिड इट. उन्होंने क्या किया कि उन्हें जो इम्पॉर्टेंट फिशेज हैं कमर्शियली एटलांटिक सालमन्स एंड टिलेपिया वगैरह इनको जेनेटिकली इंजीनियर किया विद द एंटी फ्रीज प्रोटीन्स. यानी ये नेचुरली टिलेपिया फिशेज या एटलांटिक सालमन्स जो हैं वो बिलो ज़ीरो नहीं सर्वाइव कर सकते फ्रीजिंग टेम्परेचर के ऊपर क्योंकि इनमें ये जीन्स नहीं होते एंटी फ्रीजिंग के. तो उन्होंने क्या किया साइंटिस्ट ने ओशन पाउड और विंटर फ्लाउंडर वगैरह से एंटी फ्रीज जीन्स ले के उन्हें एक्सप्रेस किया इन एटलांटिक सालमन्स और टिलापिया में. जब उनकी स्टेबल ट्रांसजेनिक लाइन प्रोड्यूस हो गई और उन्होंने ये देखा कि दे कैन सर्वाइव इन एंटी फ्रीज इन फ्रीजिंग एनवायरनमेंट सो दे कंक्लूडेड दैट दे हैव ट्रांसफॉर्म्ड देम विद एंटी फ्रीजिंग प्रोटीन. तो दो पर्पसेस हमने अचीव किए, एक हमने फिशेस के ग्रोथ को इनक्रीज किया और दूसरा हमने उनमें एंटी फ्रीज प्रॉपर्टीज डाली थ्रू एंटी फ्रीज जीन्स. तो विंटर फ्लाउंडर और ओशन पाउड के एंटी फ्रीज जीन्स लेके हमने चिलापिया और एटलांटिक सालमन में ट्रांसजेनिक करके उनको एक्सप्रेस करके
transgenic tilapia or Atlantic salmon producing which can survive in the freezing environment. So I hope you understand these points. If you have any question, do ask me. Thank you.